एक बार हैप्पी के घर में उसके दोस्त उससे मिलने आते हैं। हैप्पी अपनी मम्मी से बोलता है, मम्मी चाय बना दो। पर बेटा घर में चीनी नहीं है, चाय कैसे बनाऊं? कोई बात नहीं मम्मी, आप तो चाय बना दो। ठीक है बेटा। मम्मी चाय बनाकर ले आती है। हैप्पी अपने दोस्तों से बोला, चलो दोस्तों एक गेम खेलते हैं। मैंने इन चाय के कपों में से एक कप में चीनी नहीं डाली, तो भाई जिसके भी हिस्से में फीकी चाय आएगी वो कल पार्टी देगा। सभी ने खुशी खुशी चाय पी ली और किसी ने चाय को फीकी नहीं बताया, बल्कि एक दोस्त ने तो यह तक कह दिया, भाई मेरी चाय में तो इतनी चीनी थी कि अगर मैं एक और कप पी लेता तो मुझे तो डायबिटीज हो जाती।